भारत के पड़ोसी देशों का नाम बताओ। पृथ्वी, हाँ शुक्र, हाँ शनि। हाँ। और बैठो बैठो। भारत के पड़ोसी देशों का नाम पता है? हाँ बताओ। शुक्र, हाँ नेपाल, हाँ बता रहे हैं, अरुण, हाँ। वरुण, शनि, हाँ बुध, हाँ। अमंगल। ये पड़ोसी देश है हाँ कि ग्रह के नाम है?